अरे चंपा बेटी बाहर निकलो जरा, नीचे आओ। क्या काम है दादी अम्मा? चलो आओ हम सब मिलकर नीचे डांस करते हैं। अरे इतनी धूप में डांस कैसे करेगी? अरे इतनी तेज धूप में पानी कैसे गिरा? अरे जल्दी आओ। हाँ आई। चलो नकचड़ी डांस में बिजी, तो चल मगर भागने के लिए रेडी। अरे यार ये बाहर से बंद है, ये भी कितना ऊंचा है। अब कहाँ से भागू, कहाँ से भागू? अरे आ गया दोस्त तेरे घर तुझे लेने।